So let us start with the class. So what we have to start today in this class, we have to start with the electricity, right? So what happened? First of all, what do you mean by the electricity, right? So electricity means na, when the electron flow in a particular direction. If all the electron move in a one direction, then we get a current, the first criteria. So how do you measure in the amount? So I will be equal to Q by T. So what is Q? So Q is nothing, it's a charge. Q is charge. What is T? T is the time. This is the first equation. This is the second equation. So Q will be equal to NE. This is the basic formula. So Q is what? Q is a charge, right? So it's a scalar quantity. It's a scalar quantity. And N is an integer. N is integer. And it can be going to be plus and minus both. And E is what? E is a charge. E is a what we call charge. So this is the scalar quantity. N is the integer. It can be positive and negative. E is the charge. And E is what? E is quantized, right? This means what we have to remember, class. Charge can only be transferred in the terms of what we call pure number. Pure number. आप चार्ज को प्योर नंबर में आप क्या कर सकते हैं? ट्रांसफर कर सकते हैं. सो व्हाट डू मीन बाय द इलेक्ट्रिसिटी? इलेक्ट्रिसिटी इज फ्लो ऑफ क्यू बाय टी. सो वी कैन ऑल्सो टेल ओके क्यू इज इक्वल टू एन ई एंड दिस इज द टाइम, दिस इज द आई. आई इज फॉर व्हाट? आई इज फॉर व्हाट वी कॉल दिस इज the electricity, right? And everything, you know. One more thing that you have to remember, class, this what we call current, it's a scalar quantity. If you go in detail, then we can tell okay, it's a tensor quantity. It's a tensor quantity. It's a tensor quantity. So we can write one thing. Suppose the current is coming in this way, another current is coming in this way, and this is the third, right? The total current will be equal to I1 plus I2. So we can tell now, okay, let's assume it should be going to be 3 and this should be going to be what we call 4, and if it has an angle of 90 degree, then this current must be going to be what? 5 degree, if it follow the what we call vector rule. But in a real, the current should be going to be 7 ampere. This means current is a what? Current is a scalar quantity. Current is a scalar quantity. So now what you have to remember, class, suppose in a given wire current is moving, you do not have to copy, you just have to take a screenshot. Listen very carefully without writing anything. Suppose this is a wire and the electron is going through it. When the electrons is moving from this point to this point, in between this journey, it is due to the property of this material, and what we call opposing force will be going to be experienced on the charge particle. So this opposing property is called what? It's called resistance, right? So the resistance is the property of the material which resists the flow of the what we call current. So what is more important about this? So according to the experiment, we found this resistance, it will be provided directly proportional to the length. It's inversely proportional to the area of cross section. When we combine this both, we get R
directly proportional to L, this is inversely proportional to the A. When we combine this both, we get this expression, R will be equal to rho L upon A. So rho is what? Resistivity. This is resistivity. Resistivity of the what we call material, right? And the L is the length. L is the length of the conductor and the A is the area of cross section. Area of cross section, you just have to remember this. Area of cross section. So this is the formula that you have to remember. Please take a screenshot. Done. Rajveri, you have taken a screenshot? हाँ ठीक है ना, आप बोले आपको स्क्रीनशॉट लेना है, नोट्स नहीं बनाना है किसी को भी। राजवीर आपको नोट्स नहीं बनाना है किसी को, आपको बस सुनना है। अगर इस चैप्टर में आपको मैं विद इन 2 आवर ऐसा कोई भी नहीं होगा जो एक्सपर्ट नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ अगेन, यू जस्ट हैव टू फोकस फॉर द 2 आवर। जैसे मैं बस आराम से बैठ जाओ, हैव सम वाटर, कहानी सुनते रहना, जो मैं बोलूँगा क्वेश्चन बस आपको लिखना है, रिकॉर्डिंग करना है और कुछ नहीं करना आपको। सो अब क्या है, यस यस, तो आप 10th, हाँ ओके नो प्रॉब्लम, चलिए। और आर्यन का भी साथ ना, ओके भाई साहब, अब बस अब स्टार्ट करें हम, चलिए। तो अब थोड़ा सा मैं फ्लो में पढ़ाऊंगा मैं, तो थोड़ा सा अच्छे से आपको समझना है, क्योंकि जो जो बातें मैं बताऊंगा वो ना किसी बुक में लिखी होगी ना कोई आपको ऐसे बताएगा भी, लेकिन आप एक्सपर्ट हो जाओगे उसकी गारंटी मेरे तरफ से है। तो फोकस करना है, फोकस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एसेट। राजवीर, बहुल्या, कार्तिक, व्हाट वी कॉल आर्यन एंड द कुणाल, राइट, कुणाल भी आगे देखा मैंने। सो अब सबको बिल्कुल फोकस के साथ आ जाइए सर। तो ये मेरा कोई वायर है, दिस इज द वायर हैविंग द लेंथ एल एंड दिस इज द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। सो रेजिस्टेंस जो होगा इट विल बी इक्वल टू रो L upon A. So what can you write? कि this is the resistance. Suppose now they ask a question like this. If you what we call stretch the same material having the length double, तो आपको दिख रहा होगा ना, it will be going to be more thinner as compared to the previous one. So now the length will be equal to 2L, but the area will be going to be A by 2. अब लोगे how do you know? कि आपको कैसे पता चला कि एरिया आधा हो जाएगा? तो माय डियर फ्रेंड, मेरी बात बताना, इन दोनों में कौन सी प्रॉपर्टी दोनों में सेम रहेगी? तो आपको पता है वॉल्यूम सेम रहेगा। तो इफ द वॉल्यूम विल बी गोइंग टू बी सेम, एल एरिया इनटू लेंथ, आई थिंक मैंने आपको बचपन में बताया था ना ये, कि किसी भी चीज़ की अगर आपको वॉल्यूम निकालनी हो, एरिया क्रॉस सेक्शन भाई लेगा और लेंथ ले लेगा। अगर इसका एरिया कितना है, पाई आर स्क्वायर, लेंथ कितना है h, तो दिस इज द पाई आर स्क्वायर, h इज द वॉल्यूम फॉर द सिलेंडर। आप किसी का भी ऐसे ही निकालते हो। लेट्स डिस्कस अबाउट दिस। इफ यू हैव इंक्रीज द लेंथ 2l, लेट्स अज्यूम यू डू नॉट नो द व्हाट वी कॉल नेक्स्ट एरिया, ll गोइंग टू बी कैंसिल आउट, a डैश विल बी गोइंग टू बी a बाई 2। यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दिस क्लास। ओके, वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। नाउ इफ यू वॉन्ट टू what we call find out the new resistance for this, so R dash, the resistance, you know what is the most important thing, अगर आप अभी इंडिया में हो और अगर आप फॉरेन चले भी जाओ, सपोज आप लोगों का एडमिशन आई आई टी में हो गया, राइट, आप लोगों का जो नेचर है इट विल बी गोइंग टू बी सेम। तो यही वाला है, द नेचर विल बी गोइंग टू बी रो, जो आप इंडिया में थे वही नेचर आपका वहाँ पर मिलेगा। लेंथ विल बी गोइंग टू 12, एरिया विल बी गोइंग टू बी this, and the value should be going to rho L upon A, and this will be equal to 4. This means resistance should be going to be 4 R dash. From today onward, what you have to remember, अगर आप किसी भी चीज को अगर n time बढ़ा रहे हो, तो उसका resistance जो होता है n square time बढ़ जाएगा। Shortcut तरीका आपको याद कर लेना है। अगर कोई आपसे पूछे कि मैंने इसका रेजिस्टेंस जो है इसको 10 टाइम्स मैंने स्ट्रेच कर दिया,
आप यहाँ पे 10 फॉर्मूला पुट करना, उसका स्क्वायर करना, आर विल बी गोइंग टू बोलना 100 आर विल बी माई फाइनल आंसर. दिस इज द वे हाउ यू अप्रोच द क्वेश्चन. लिसन वेरी केयरफुली. अब होता क्या है कि व्हेन यू इंक्रीज द टेम्परेचर रेजिस्टेंस ऑल्सो इंक्रीजेज. ये आपके बैरन के बुक में डिट्टो लिखा हुआ होगा, मैं बुक खोलूंगा साइड में, बने जस्ट गिव अ क्वेश्चन टू यू, अभी मैंने खोला नहीं है. तो ये जो है दिस इज द फॉर्मूला. लिसन फर्स्ट, आर नॉट का मतलब है दिस इज द टेम्परेचर एट एनी गिवन वैल्यू. आपने टी वन पे बोला तो टी वन पे जो भी रेजिस्टेंस है वी जस्ट रिप्रेजेंट विद द आर नॉट. जब आपने टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया तो टेम्परेचर कितना होएगा, आर टी हो गया आफ्टर इंक्रीजिंग द टेम्परेचर विथ अ व्हाट वी कॉल टी. दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सपोज आपका नेचर है, आपका विल पावर है, वैसे ही एनी कंडक्टर का, मेटल का, दिस इज कॉल्ड व्हाट, टेम्परेचर कोफिशियंट. एक चीज आपको याद रख लेनी है जो लाइफ में आपको काम आएगा, टेम्परेचर कोफिशियंट शुड बी गोइंग टू बी पॉजिटिव. मतलब टेम्परेचर अगर आप इंक्रीज करोगे इन अ केल्विन तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज होएगा. लेकिन एक केवल मेटल के केस में है, सेमीकंडक्टर के केस में जो अल्फा होता है ये नेगेटिव होगा. ये आपको याद रख लेना है फॉर अ सेमीकंडक्टर, क्योंकि वो पूछेंगे फॉर सेमीकंडक्टर. अब बोलोगे सेमीकंडक्टर क्या होते हैं, तो लेट्स डिस्कस दैट ऑल्सो. जैसे आपको पीएन जंक्शन हो गया, आपको डायोड हो गया, वी हैव अ वाटर वोल्ट मीटर, वी हैव अ थायरिस्टर. वाटर वोल्ट मीटर बोल देना आप, वी हैव अ थायरिस्टर. यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दिस नेम. लिसन वेरी केयरफुली. यू ऑल पीपल हैव पास योर 10th एग्जामिनेशन. वी हैव डिस्कस ओम्स लॉ. ओम्स लॉ में क्या है, आप एक चीज बिल्कुल याद रख लेना, करंट कभी फ्लो होगा जब सर्किट हमारा क्या होगा, क्लोज्ड होगा. फिर से बोल रहा हूँ, करंट कब फ्लो होगा, जब सर्किट हमारा क्लोज हो. बट आपको पता है वोल्टेज ओपन सर्किट में भी एग्जिस्ट करता है. अब लोगों वोल्टेज का मतलब क्या है, वोल्टेज एक सोर्स है जो क्या करता है, पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड करेगा. पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, अगर आपके पास वाटर टैंक है, बचपन में आपने सब सीखा होगा, ये सब नहीं सिखाने आया हूँ मैं, लेकिन थोड़ा सा मैं बता देता हूँ. आपको पता है इट हैज अ मोर पोटेंशियल एनर्जी, सो एनर्जी कैन बी कन्वर्टेड, सो इट है ना, इट प्रोवाइड दिस पोटेंशियल एनर्जी. और आपको पता है ड्यू टू दिस पोटेंशियल एनर्जी करंट विल बी गोइंग टू बी फ्लो. एक चीज आपको याद रख लेना है कि वोल्टेज जो होगा ओपन सोर्स में भी, ओपन सर्किट में भी वैलिड है. वोल्टेज जो है ओपन सर्किट में भी एग्जिस्ट करता है, बट द करंट विल बी नॉट एग्जिस्ट इन अ व्हाट वी कॉल टू दैट ओपन सर्किट. फॉर द करंट व्हाट वी रिक्वायर्ड अ क्लोज सर्किट. फॉर द करंट व्हाट वी रिक्वायर्ड अ क्लोज सर्किट. यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दिस क्लास. लिसन वेरी केयरफुली. अब क्या है कि देयर वाज वन साइंटिस्ट, हिज नेम इज ओम्स, राइट. अब जो मैं बातें बताने वाला हूँ इसको आप ध्यान से सुनना, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपसे कोई पूछे करंट डिपेंड करता है वोल्टेज पे या वोल्टेज डिपेंड करता है करंट पे, अब आप अपने दिल से पूछो जब करंट कब होएगा, जब सर्किट क्लोज होएगा. इसका मतलब करंट जब ज़्यादा होएगा तो वोल्टेज बिल्कुल ज़्यादा हमें अप्लाइड करना पड़ेगा. तो ये वाला स्टेटमेंट जो है गलत है. सो एट अ पार्टिकुलर टेम्परेचर, इट्स ऑल्सो आस्क इन अ क्वेश्चन, टेम्परेचर फॉर दिस एक्सपेरिमेंट ओम्स लॉ के लिए कॉन्स्टेंट रखेंगे. वेन यू एक्सप्रेस दिस यू जस्ट हैव टू पुट अ व्हाट वी कॉल कॉन्स्टेंट. कॉन्स्टेंट शुड बी गोइंग टू बी 1/r. आप बोलोगे हाउ डू यू नो, तो मैं बोलूँगा कि मैं ओम्स लॉ तो हूँ नहीं मैं, बट आई हैव ड्राइव दिस, सो दिस इज द ओम्स लॉ. वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट क्लू. Whenever you draw the graph, gentlemen, what you have to put? क्या आप यहाँ पे I put करोगे या यहाँ पे V put करोगे या इसका reverse करोगे, यहाँ पे I put करोगे यहाँ पे V put करोगे. हमेशा पूरे chemistry, पूरे mathematics, कुछ भी graph draw करना हो, always याद रख लेना this will be equal to independent axis, जो किसी भी चीज़ पे depend नहीं करता हो. Independent axis, this will be dependent axis. तो इसलिए आपने देखा होगा इंडिपेंडेंट कौन है, वोल्टेज है.
जैसे द इंडिपेंडेंट क्वांटिटी ज़्यादा बड़ा होगा तो करंट ज़्यादा होगा, तो ऐसे हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं, इट शुड बी गोइंग टू बी स्ट्रेट लाइन। सो दिस इज द ग्राफ फॉर द ओम्स लॉ। ओके वन, सो दिस इज द व्हाट वी कॉल्ड ओम्स लॉ इन अ वेक्टर फॉर्म। आपको याद कर लेना है जे विल बी इक्वल टू सिग्मा ई, इज व्हाट, इज अ इलेक्ट्रिक फील्ड, सिग्मा इज व्हाट, दिस इज द करंट। आपको पता है सिग्मा क्या है, तो ये कंडक्टिविटी का उल्टा है, वन अपॉन व्हाट वी कॉल्ड रो, दिस इज द करंट डेंसिटी। अब लोगे करंट डेंसिटी क्या होता है, सो टोटल करंट पासिंग थ्रू द गिवन एरिया, टोटल करंट पासिंग थ्रू द गिवन एरिया, जे विल बी इक्वल टू आई अपॉन ए, टोटल करंट अपॉन टोटल एरिया इज कॉल्ड करंट डेंसिटी। ये आपके सेट में नहीं है, आपको नहीं पढ़ना है, ये भी थोड़ा सा नहीं है, आपको नहीं पढ़ना है। आगे आते हैं, अब क्या है कि अब आपको रेजिस्टेंस निकालने आया, आपको मैंने एक डायरेक्ट फॉर्मूला बता दिया। अब एक चीज याद रख लेना है, अगर मेरा नाम है संजीत, तो अगर संजीत अगर आपके घर पे भी पढ़ाएगा तो इस लड़के का मतलब इसका नेचर क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो नेचर मेरा डिपेंड करेगा, चेंज नहीं करेगा, मैं ऑनलाइन पढ़ाऊँ, ऑफलाइन पढ़ाऊँ, या ना कहीं पे भी जाके मैं आपको पढ़ाऊँ, मतलब वैसे ही अगर कोई मेटल है और उसका अगर आपने लेंथ को बढ़ाया घटाया तो रो शुड बी गोइंग टू बी व्हाट वी कॉल्ड कॉन्स्टेंट। बट ये नेचर जो है डिपेंड करता है, मैं अगर कूल माइंड हूँ, मेरे अंदर कोई स्ट्रेस वगैरह नहीं है, तो मतलब एट अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर क्या करेगा, रेजिस्टेंस सेम रहेगा। लेकिन आप अगर टेम्परेचर को इंक्रीज कर देंगे, मेरा नेचर भी वैरी कर जाएगा, तो इसलिए रेजिस्टिविटी डिपेंड अपॉन द व्हाट वी कॉल्ड टेम्परेचर, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब आते हैं कुछ मुद्दे पे। अब होता क्या है, इफ यू नीड प्लीज ओके इफ यू नीड सपोज वी हैव अ टू टाइप्स ऑफ द कॉम्बिनेशन इन आवर डे टू डे लाइफ, एक होता है सीरीज और एक होता है पैरेलल। माय फर्स्ट क्वेश्चन, लिसन वेरी केयरफुली, मैंने लिखने के लिए कुछ नहीं बोला है, आराम से आपको मजे लेना है और इसको पढ़ लेना है, समझो यू आर द जीनियस और आप लोग हो भी राइट, तो जस्ट थिंक दैट यू आर द बेस्ट, यू कैन डू एनीथिंग, यू श्योरली डू एवरीथिंग इन द लाइफ, इट्स वेरी सिंपल। सो व्हाट डू मीन बाय द सीरीज कॉम्बिनेशन, सो व्हाट यू हैव टू रिमेंबर, इन अ सीरीज कॉम्बिनेशन व्हाट इज सेम, सो इन अ सीरीज कॉम्बिनेशन, सो बाय द वे व्हाट डू मीन बाय द सीरीज कॉम्बिनेशन, सो दिस इज द सीरीज कॉम्बिनेशन, मतलब जो दिवाली में जो लरी लगाते थे हम अपने घरों में, दैट टाइप ऑफ द कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड सीरीज कॉम्बिनेशन। लेकिन वो लरी जितना अच्छा लगता था, मैंने बचपन में खूब खरीदा था, ट्वेल्थ में जब भी मैं घर अपना करता था ना, तो नए नए लाने पड़ते थे चाइनीज प्रोडक्ट। अब तो हम चाइनीज खरीदने वाले नहीं हैं और आप लोगों को भी नहीं खरीदना है चाइनीज प्रोडक्ट, राइट, इंडिया ऑलवेज बी फर्स्ट। आप भी इंडिया के लिए कुछ करने वाले हो तभी पढ़ाई कर रहे हो, तो चाइनीज प्रोडक्ट बायकॉट करना है हमें। चलिए आर वन आर टू आर थ्री एंड दिस इज द आर फोर दिस इज द आर फाइव, सो जस्ट पुट अ व्हाट वी कॉल्ड करंट इन दिस, जब करंट इसमें से फ्लो होएगा, सो दिस कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड सीरीज कॉम्बिनेशन, दिस इज कॉल्ड बैटरी नॉट अ सेल, अगेन आई एम टेलिंग बैटरी है ना कि सेल है, दिस कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड, दिस इज सिंगल वाला जो होएगा ना, दिस इज कॉल्ड सेल, दिस इज कॉल्ड बैटरी। होगा क्या, करंट ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम द पॉजिटिव वाला, टर्मिनेटेड एट द नेगेटिव वन। आई एम टेकिंग अ रेड पेन, आई एम इंक्रीजिंग द साइज ऑफ दिस मार्कर, ताकि आपको और अच्छे से देखिए, ऐसे ऐसे करंट सब में जा रहा है, आप देख रहे हैं। और अच्छी चीज क्या है कि करंट जो है इट विल बी गोइंग थ्रू द सेम वैल्यू इन ईच ऑफ द रजिस्टर, बट सपोज इट्स कैपेसिटी इज वी, तो दिस कैपेसिटी विल बी गोइंग टू बी डिवाइडेड अमंग ऑल द स्टूडेंट। एक बंदा है, उसका बर्थडे पार्टी है, पांच बंदे हैं, तो सब में जो उसका टोटल जो एक्सपेंडिचर होगा उस सारे में बटेगा, राइट। अगर आपने 10,000 रुपया केएफसी में जाके उड़ाया बर्थडे पार्टी में, तो जो 10,000 जो होगा पांचों बच्चे जो खाए हैं उनके वैल्यू के बराबर होएगा। लेकिन करंट जो है, जो लोकेशन जो है, सबका एक ही जगह है, करंट सबका सेम होगा। इनमें जब सॉल्व करोगे, सब में ओम्स लॉ लगाओगे, टेंथ से पढ़ते आ रहे हो आप, टाइम पास बिल्कुल नहीं करूंगा मैं, जस्ट हैव टू राइट दिस वर्ड, कि ये वाले जो क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस ही आते, बिना क्वेश्चन का सिलेक्शन नहीं होता है। और 5 डेज पढ़ लोगे, जैसे मैं बोलूँगा, जितने आपके है ना मार्क्स है ये सारे मिल जाएंगे।
तो इसमें करंट सब में सेम होगा, वोल्टेज सबका क्या होगा, डिफरेंट होगा। नाउ लेट्स सी अबाउट द पैरेलल। पैरेलल में क्या होगा कि आपको पता है अगर एक बच्चा है, तो जैसे आप लोग अभी यहाँ पे हो, मैं सारे अपने बैच को अगर 500 हो, वन लड़का हो, सबको मैं पैरेलल की तरह ही पढ़ाता हूँ। मतलब जब तक सबको समझ में नहीं आएगा मैं आगे बढ़ता ही नहीं हूँ। मतलब क्या है, व्हाट वी हैव टू डू, आई एम प्रोवाइडिंग द सेम वोल्टेज विथ एवरी वन। इसलिए ऐसा एग्जाम्पल दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। R1 अगर कोई भी आ बैठे हैं, एवरी वन इज इम्पोर्टेंट फॉर मी, सबको मैं सिखाऊंगा तभी छोड़ूंगा। तो इसका मतलब ये मैं वोल्टेज हो गया, वोल्टेज मेरा भी इसी पे बंदे पे इतना ही वोल्टेज लग रहा है, इस पे भी लग रहा है, इस पे भी लग रहा है। सो दिस कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड व्हाट वी कॉल्ड पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो इसमें होता है क्या है, अगर आप इस वायर को कट भी कर दोगे तो ये दोनों, अगर आपको ये भी किसी ने बोला मेरे को 10 o'clock जाना है, किसी ने बोला मुझे आफ्टर 1 o'clock आई जस्ट हैव टू लीव द क्लास बिकॉज आई हैव माई प्रेजेंटेशन टुमारो, व्हाट शुड आई डू। तो मतलब आप चले भी जाओगे दोनों, तभी मैं इनपुट इन बच्चों को वैसे ही देते रहूंगा जैसे अभी मैं दे रहा हूँ। इसका मतलब मेरा वोल्टेज जो है इन दोनों के क्रॉस सेम है। इसका मतलब ऐसे कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। मतलब सबका वोल्टेज सेम है, सारे के सारे इंडिपेंडेंट हैं। यहाँ अगर बीच में कोई चला जाता सीरीज वाले में, सर्किट में करंट फ्लो ही नहीं होता, ओपन सर्किट हो जाता। तो इसीलिए अच्छा, इसमें हाउ डू वी कैलकुलेट, तो इसमें इन क्या बढ़ता क्या क्या है, करंट विल बी गोइंग टू बी डिवाइडेड I1, I2, I3, ये आपको याद रख लेना है। तो I विल बी गोइंग टू बी I1 प्लस I2 प्लस I3। व्हाट यू हैव टू डू, सबकी वैल्यू पुट कर दोगे V/R1, V/R2, V/R3 एंड दिस इज V/R equivalent, यू फाइनली गेट योर फाइनल प्रोडक्ट दैट विल बी इक्वल टू 1/R1 प्लस 1/R2 प्लस 1/R3। इन दिस इट्स अ सीरीज एंड वी ऑल्सो कॉल इट R equivalent। क्या बोलते हैं इसको, या इफेक्टिव रेजिस्टेंस, दे हैव अ डिफरेंट नेम। यहाँ तक और ये वाला पैरेलल कॉम्बिनेशन है। प्लीज लेट मी नो इफ यू हैव एनी डाउट इन दिस 1 by 1। आर्यन, कुणाल, कार्तिक, राजवीर, बहुल्य, बताइए। ओके, चलिए अपने आप को जल्दी से म्यूट कर लीजिए आप लोग जैसे पहले किया था। अब टेक अ स्क्रीनशॉट इफ यू वांट टू टेक। इसके बाद जो बताने वाला हूँ इट्स वेरी वेरी सीरियस, उसीलिए बच्चों को डाउट्स होता है इस चैप्टर में। ले लिया स्क्रीनशॉट आपने? ओके, गुड, थैंक यू सो मच। सो नाउ व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, लिसन वेरी वेरी केयरफुली। सपोज आई एम मेकिंग वन सर्किट। अब हम एक जो मैं सिखाने जा रहा हूँ आपको ओरली बताना है। सपोज आपके पास मैंने 10 ओम दे दिया, यहाँ पे 10 ओम दे दिया। अभी मैं करूँगा, आपसे नहीं पूछूंगा मैं। आफ्टर 5 questions आपका आंसर देखना 3 seconds के अंदर आएगा, आप देखना। इट्स माई चैलेंज, राइट, सब कुछ आप कैलकुलेट कर पाओगे। सो डू नॉट वरी, अगर आपको आता भी होगा इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट फॉर द 1 minute, प्लीज डू नॉट टेल एनीथिंग। उसके बाद आपको मैं मौका दूंगा बोलने के लिए। सो इसमें क्या है, हाउ डू यू कैलकुलेट आर इक्विवेलेंट, लिसन वेरी केयरफुली। दिस इज इन अ पैरेलल, बोथ वैल्यू आर इक्वल, सो आप तुरंत इसका हाफ कर देना 10/2। लोग आपको कैसे पता चला 5 आ गया, आप ऐसे सॉल्व कर देखो। आर इक्विवेलेंट विल बी इक्वल टू 1/R1 प्लस 1/R2। व्हेन वी सॉल्व दिस क्लास यू जस्ट गेट दिस वन, व्हाट वी कॉल R2/R1/R1/R2। सो आर इक्विवेलेंट विल बी इक्वल टू R1/R2/R1+R2। सो दिस इज द आर इक्विवेलेंट। लिसन फर्स्ट, तो आप इसकी वैल्यू पुट करो 10 × 10/10+10। क्या करोगे 10 × 10, कभी भी कैलकुलेशन में कभी काटना नहीं, आप पूरे मैथ में या फिजिक्स में सॉल्व किया करो। जैसे मैं कर रहा हूँ 0 0 कैंसिल, इट्स अ 5। सो 5 आ गया। अब इसको ऐसे हटा के आप ऐसे लिख सकते हैं, सीखने के लिए बता रहा हूँ आपको, सब कुछ भी नहीं करना है कॉपी में, आपको ओरली आंसर देना है। ये 5 ओम, नाउ दे आर इन अ सीरीज। नाउ अब आपके पास आर इक्विवेलेंट कितना होएगा, 10 हो गया आर इक्विवेलेंट टोटल। और आपको पता है वोल्टेज है 10, तो करंट कितना होएगा, तो करंट हमारे पास हो गया 10/10 V/R equivalent, दिस विल बी इक्वल टू 1 ampere। लिसन फर्स्ट,
अब ये जो वन इक्वलेंट करंट है, यहां पे दो रास्ते मिले। अब क्या है, क्योंकि करंट दो पाथ में बचेगा, लेकिन अगर क्योंकि दोनों ब्रदर हैं, दोनों सेम फैमिली से हैं, हाफ ऑफ करंट ले जाएंगे, हाफ दिस इज द हाफ। यहां पे कितना होगा, दोनों का समेशन। इसको बोलते हैं केसीएल, किरचॉफ्स करंट लॉ, आपको याद हो गया। इसको बोलते हैं नोड, डिटेल में बिल्कुल नहीं जा रहा हूं मैं, जो मार्क्स, मेरे को मार्क्स से प्यार है और किसी चीज से नहीं। अब क्या है कि जो भी करंट आया यहां से पास होएगा, करंट कितना होएगा, करंट आया 1 एम्पियर, यहां जाएगा कितना करंट हाफ, यहां जाएगा कितना करंट हाफ। अभी बहुत कुछ निकालेंगे, ये हाफ हाफ मिलके 1 हो जाएगा, यहां से जाएगा 1 एम्पियर। अब हम क्या निकालेंगे, करंट निकाल लिया इथ से, अब हम क्या निकालेंगे, वोल्टेज अक्रॉस दिस। तो वोल्टेज अक्रॉस कैसे निकालेंगे, तो क्योंकि इसके करंट कितना है इसमें हाफ है, रेजिस्टेंस कितना है 10 है, कौन सा फॉर्मूला लगाया, आई इंटू आर। तो वोल्टेज कितना हो गया 5 वोल्ट, क्योंकि ये दोनों सीरीज में है, पैरेलल में है, वोल्टेज विल बी गोइंग टू बी सेम। अगर आपको ये कंसेप्ट नहीं भी आता है तो इसके लिए दोबारा निकाल लो आप, करंट इंटू व्हाट वी कॉल्ड रेजिस्टेंस, इट विल बी गोइंग टू बी 5 वोल्ट। व्हाट अबाउट दिस वैल्यू क्लास, करंट शुड बी गोइंग टू बी 1 एम्पियर, रेजिस्टेंस शुड बी गोइंग टू बी 5, वैल्यू शुड बी गोइंग टू बी 5 वोल्ट। लिसन, डू द क्रॉस चेक, इसने कितना खाया भाई 5 वोल्ट, इन दोनों ने कितना खाया 5 वोल्ट, टोटल कितना आया हमारे पास 10 वोल्ट, है कितना 10 वोल्ट। मतलब ईच एंड एवरी कैलकुलेशन आर ओके विथ अस। ओके, ए क्या है, ए इज द एम्पियर। ओके लिसन, व्हाट इज द हीट, चलिए हमने अब क्या करेंगे, हमें पता है क्योंकि अब बड़े हो गए, इफ आई जस्ट प्लग अ चार्जर एंड इन द सॉकेट फॉर द गिवन टाइम इंटरवल, इट विल बी गोइंग टू बी हीट अप, ये क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। अब सवाल है ऐसा क्यों होता है सर, आप बताओ, आपने इलेक्ट्रॉन देखा है क्या? मेरा आंसर है मेरे भाई, आई हैव नॉट सीन एनीथिंग, मैंने इलेक्ट्रॉन अपने आंखों से आज तक नहीं देखा, मैं बस पढ़ा रहा हूँ आपको। करंट देखा है क्या, करंट में नहीं देखा है मैंने, तो क्या देखा है, फील किया है मैंने, किसको, लाइट वगैरह को। तो बस इतना आपसे भी मतलब है। सो लेकिन एक चीज देखा है, मेरे साथ में खूब सारे सॉकेट हैं, मेरा सेलफोन चार्ज हो रहा है, मैं अभी मेरा हाथ वहां पे रखा है मैंने, इट विल बी लिटिल बिट व्हाट वी कॉल्ड हॉट, लैपी पे पढ़ा रहा हूँ आपको मैं, उसको टच कर रहा हूँ वो भी गर्म हो रहा है, लेकिन बाकी आसपास का मेरा एरिया गर्म नहीं हो रहा। तो ऐसा क्यों, क्योंकि हम एज्यूम कर रहे हैं जब इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो रास्ते में वो क्या कर रहे हैं, एक दूसरे से कोलाइड भी करते हैं, एक दूसरे से कोलाइड भी करेंगे, और ड्यूरिंग दैट कोलिजन हीट इज ऑल्सो जनरेटेड, हीट इज ऑल्सो जनरेटेड। अब सवाल है हाउ डू वी कैलकुलेट द हीट, तो हीट का फॉर्मूला होता है जेंटलमैन, आई इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द आई स्क्वायर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी। जब हम कंबाइंड करेंगे तो व्हाट वी कैन गेट, आई स्क्वायर आर इंटू टी, दिस इज द फॉर्मूला, इट हैज द टू वैल्यू, लिसन वेरी वेरी केयरफुली। अब कुछ लोग बोलते हैं ये भी फॉर्मूला है, वी ऑल्सो हैव दिस ना, आई इंटू आर, दिस इज द टी एंड दिस इज द आर, सो दिस इज व्हाट, एंड दिस इज ऑल्सो वी हैव द वन मोर आई, तो दिस इज वी, दिस इज आई एंड दिस इज द टी। When we use the Ohm's law for this, so V will be equal to V upon R, this is the T, so this is the V square by R, so this is also the T. Listen, मैं आपको एक जादू की छड़ी दे रहा हूँ, घर ले जाइए आप उसको। When we use this formula, और when we use this formula, देखिए इसका कोई भी general form नहीं है, लेकिन always for the series combination, आप A वाला prefer कीजिएगा। फॉर द वट वी कॉल्ड पैरेलल ए वाला कीजिएगा। अब नाउ यू मस्ट हैव वन क्वेश्चन, वाई वाई जस्ट यू टेल लाइक दिस, द आंसर इज ऑल्सो वेरी सिंपल, बिकॉज इन अ पैरेलल वी इज सेम ना, इसमें करंट इज आई इज सेम ना, डेट्स वाई वी जस्ट हैव क्रिएटेड दिस। नाउ कम टू द क्वेश्चन, वट वी हैव टू कैलकुलेट, ओके फॉर द सपोज वी जस्ट हैव टू कैलकुलेट द वट वी कॉल्ड हीट फॉर द 1 सेकेंड, तो फॉर द 1 सेकेंड 5 पोला में निकालते हैं, करंट कितना था आई स्क्वायर आर इंटू टी, आई शुड बी गोइंग टू बी 1 एम्पियर, रेजिस्टेंस इज 5, टाइम इज 1, इट विल बी गोइंग टू बी 5 जूल।
जूल जो होगा वही हीट होगा, आपको याद कर लेना है क्लास, इट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। आज के बाद से कोई पूछे हीट का, वर्क का, व्हाट वी कॉल टॉर्क का, काइनेटिक एनर्जी का, पोटेंशियल एनर्जी का, रोटेशनल एनर्जी का, कोई भी एनर्जी हो, कोई भी एनर्जी हो, सबका यूनिट क्या लिख सकते हो आप, जूल लिख सकते हो। ऐसा यूनिट है डायमेंशनल फॉर्मूला, आपको पिछली क्लास में बताया गया होगा या नहीं तो यहां मैंने लिख भी दिया। चलिए अब हम करते हैं उस 10 वाले के क्रॉस, हीट अक्रॉस 10, हीट विल बी गोइंग टू बी हाफ, हमें पता है वो क्या है, वोल्टेज में है, आप उससे भी निकाल देना हीट, इसमें करंट पता है हमें, आई स्क्वायर 10 इंटू 1, दिस विल बी इक्वल टू 4, दिस विल बी इक्वल टू 10, दिस विल बी इक्वल टू 5/2, इट विल बी इक्वल टू 255 जूल। सो ये हमने हीट निकाल दिया। नाउ वी हैव वन मोर कंसेप्ट, हाउ डू यू आइडेंटिफाई पावर, तो पावर क्या होता है, तो पावर इज अ रेट ऑफ डूइंग वर्क, तो वर्क अपॉन टाइम इज कॉल्ड पावर, तो आपको पता है एंड दिस इज कॉल्ड हीट, तो आपको हीट पता है, आपको पावर पता है, नो नो हीट पर यूनिट व्हाट वी कॉल टाइम। सो आपको क्या कर लेना है, पर सेकंड में आपको हीट निकालूं या पावर निकालूं, दोनों ही क्या होगी, वैल्यू सेम होगी। तो वी हैव ऑल्सो कैलकुलेटेड दिस, प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट, एक और कंसेप्ट आपको बताना है, फिर आपको मैं क्वेश्चन दूंगा, विल बी गोइंग टू डिस्कस दिस ऑल्सो। डन, गुड, थैंक यू सो मच, ओके गुड, लेट टेक अ स्क्रीनशॉट फॉर दिस ऑल्सो। ओके थैंक यू सो मच, ओके सो लेट्स कम टू द नेक्स्ट पार्ट, वी जस्ट हैव टू सॉल्व दिस। सपोज नाउ इन दिस केस व्हाट आई हैव डन, लेट्स ट्राई वन क्वेश्चन, दिस वन यू जस्ट हैव टू ट्राई, और यू जस्ट हैव टू ट्राई ओरली, राइट, अपना अपना करना है, व्हेन आई जस्ट टेल देन यू जस्ट हैव टू रिवील द आंसर, सो डू नॉट वरी, अभी मेरे को पता है बहुत लोगों ने कर भी लिया होगा, थोड़ा सा मैं अभी सिंपल क्वेश्चन दे रहा हूँ ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप हो जाए, और ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, डरने वाली बात बिल्कुल नहीं है, आपको जो जो निकाल सकते हैं निकालो आप। टेन, एवरीथिंग शुड बी गोइंग टू बी टेन, सारी टेन है, ओके ओके हीट निकालो, पर सेकंड निकालना, ओके वेरी गुड, यस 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 एग्जैक्टली 2.5, वेरी, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, इसका आपको R इक्विवेलेंट निकालना है, क्योंकि आई स्क्वायर आर टी हो गया ना, तो हाँ हाफ है इंटू क्या है 10 है, तो इसका स्क्वायर करोगे ना आप, तो 1/4 इंटू 10, सही तो बोल रहे हो, क्या 2.5 बोला ना, यस हर रेजिस्टेंस, नो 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 टोटल नहीं, ओके एनीवे जस्ट सॉल्व दिस क्वेश्चन क्लास, आर इक्विवेलेंट निकालना आपको, आर आर है,
आर इक्विवेलेंट निकालना आप लोगों को। ओके लेट्स डिस्कस हाउ डू वी सॉल्व दिस टाइप ऑफ द क्वेश्चन। अभी आपको कुछ नहीं करना है, लिसन फर्स्ट। दुनिया का हर सवाल कर लोगे आप, जेई मेन्स हुआ, जेई एडवांस हुआ, सेट हुआ, जो जो सर्कल में कर रहा हूँ जस्ट राइट द नेम। रूल नंबर वन, बिल्कुल सही बात है। आपने क्या देखा, अगर ए वाला ए है तो ए वाला भी ए होगा। बोलो हाउ, बिकॉज इन ड्यूरिंग दिस पाथ हमें कुछ मिला ही नहीं, नो रेजिस्टेंस, नो कैपेसिटर, नथिंग वी गेट, दिस मीन्स दिस इज अ सिंपल लाइन। इसका कुछ नाम ले लो, इफ दिस इज बी दिस इज ऑल्सो बी। सो वट वी हैव टू डू, जस्ट टेक अ टू पॉइंट ए एंड द बी, टेक द फर्स्ट वन आर, ए वाला आर हो गया, सो कैंसिल करो। What about the second one? This is also R. This is B. So this is also B. तो एक और मिल गया। What about this one? A or B? This is also A and B. So how do we calculate R equivalent? तो 1 upon R equivalent will be equal to 1 upon R1, 1 upon R1, 1 upon R1. तो 3 by R. So R equivalent will be equal to 3 R by 3. Yes, Kunal and Karthik, आया समझ में? Good. अब हमें अगला वाला करना है, इसका करना कीजिए। इसमें कंसेप्ट पहले डायग्राम ड्रॉ कीजिए, फिर कंसेप्ट बताऊंगा व्हीटस्टोन ब्रिज। ओके लेट्स डिस्कस, मैं करने जा रहा हूं। देखिए हाय कनेक्टेड, मैं दिखा रहा हूं। देखिए बोले माइक, आवाज आपके तरफ से आ रहा है ये, थोड़ा सा कम कर दो वॉल्यूम। ओके लेट्स, हाउ वी हैव टू डू क्लास, आर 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 आर, नाम लिखिए। इफ दिस इज ए सो दिस कांट बी गोइंग टू बी ए, ये तो कभी ए होगा ही नहीं। बोलोगे वाई, बिकॉज वी जस्ट गेम सम रेजिस्टेंस इन बिटवीन द पाथ, तो लेट्स मेक इट साइड एज अ बी। ओके इफ दिस इज बी, ओके लेट्स स्टार्ट, इफ सपोज इट्स अ सी, तो इफ दिस इज सी दिस कांट बी गोइंग टू बी सी, लेट्स एज्यूम इट शुड बी गोइंग टू बी डी। ओके एंड एज्यूम दिस एज अ ई। हाउ वी हैव टू स्टार्ट, आंख बंद करके, सॉरी आंख बंद करोगे तो दिखेगा थोड़ी तुम्हें कुछ ऐसे ही। आप जस्ट टेक एनी टू पॉइंट, मैंने ए से स्टार्ट किया एंड आई हैव टेकन अ डी, जस्ट टेक अ डी, आर है इनके बीच में, आप मेंशन कर दो, डरो मत, इसको मन में काट देना। इट्स अ डी, दिस इज अ बी, लेट्स अज्यूम, प्रैक्टिस से मैंने बी इधर ही लिया, आप भी इधर ही लिया करो, क्या कुछ डायगोनल लेना किसी एंगल पे, राइट, प्रैक्टिस से पता चल जाता है। तो इफ दिस इज द बी, यहां लिया आपने, तो डी और बी के बीच में हमने रेजिस्टेंस ड्रॉ कर दिया, वी जस्ट हैव टू कैंसिल दिस। अनदर क्या है, सी, सो लेट्स अज्यूम दिस अनदर पॉइंट सी, दिस इज द सी, बी और सी के बीच में एक है, और आप लोग की फेवरेट चीज भी आ गई, यस बी एंड सी, राइट। व्हाट वी हैव द नेक्स्ट थिंग क्लास, दिस इज द डी एंड सी, डी एंड सी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, नो नो इट्स अ आर, ए भी कनेक्ट कर दिया, जस्ट कैंसिल दिस। ओके व्हाट वी लेफ्ट विद, डीसी हो गया। ओके वी हैव द ए एंड बी ऑल्सो, इट्स दिस पार्ट वी लेफ्ट विद,
ए वाला हो गया, दिस इज आर, ए वाला भी कैंसिल हो गया। फ्रॉम सी वी हैव अ नेक्स्ट पॉइंट, तो यहां पे कंक्लूड कर दो, दिस इज द ई। लिसन फर्स्ट, अकॉर्डिंग टू द फिजिक्स व्हेन दिस बाय दिस 1/2 विल बी इक्वल टू 3/4 इन द टर्म्स ऑफ द रेजिस्टेंस, सो नो करंट विल बी गोइंग थ्रू दिस, आर के तरफ से कोई भी करंट नहीं जाएगा। ऐसा क्यों? इन बिकॉज पोटेंशियल ऑफ बी एंड डी आर सेम। आपको पता है कि जब सेम पोटेंशियल, अब सेम पोटेंशियल पे क्या हो जाएगा, नो करंट विल बी गोइंग टू पास थ्रू दिस पॉइंट। सो हाउ डू वी डिस्कस, अब क्या करेंगे क्लास, लिसन फर्स्ट, सीखना है करंट नहीं फ्लो करेगा। नाउ रीड्रॉ द डायग्राम, अब ये वाला डायग्राम ऐसे हो गया, दिस इज द आर, दिस इज द आर एंड दिस इज द व्हाट वी कॉल टू डैट आर, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड आर, दिस इज ऑल्सो आर, दिस इज ई एंड दिस इज ए। तो हम क्या करते हैं इसके आगे, व्हाट वी हैव टू डू, टेक अ बैटरी पीपल लाइक दिस। अब जो बैटरी लिया हमने, तो यहाँ पे इसके दो पाथ मिल गए, दिस पाथ एंड दिस पाथ, करंट डिवाइड हो गया ना, व्हेन करंट डिवाइड हो गया तो दिस विल बी गोइंग थ्रू दिस, इट विल बी गोइंग थ्रू दिस, बोथ विल बी इन अ व्हाट वी कॉल्ड, बोथ विल बी इन अ व्हाट वी कॉल्ड सीरीज, दोनों दोनों सीरीज में होंगे, तो इट विल बी गोइंग टू बी टू आर, इट विल बी गोइंग टू बी टू आर, नाउ बोथ आर इन पैरेलल, सो टू आर का क्या हो जाएगा नेट, दोनों इक्वल है आर, एंड दिस इज ऑल्सो वन वी गेट आर, आर प्लस आर दोनों सीरीज में 2R। किसको किसको कुछ भी समझ में नहीं आया, आप बिल्कुल पूछ सकते हैं, आई विल नॉट आस्क अ सिंगल लाइन व्हाई यू हैव आस्क दिस क्वेश्चन। ओके, अगर सबको आ गया बिल्कुल पूछिए, आई विल बी फील हैप्पी टू हेल्प यू, लेट मी नो इफ यू डू नॉट गेट एनी पॉइंट। यस, शायद कार्तिक ने बोला कि कुणाल ने बोला, देख लीजिए, हो गया बिल्कुल लिख सकते हैं, यू कैन राइट या यू कैन राइट, इसमें क्या आपका, लेकिन आप अलाउ क्या है कि बिकॉज देखो पेपर तो सबमिट आपके होंगे नहीं, वो तो ऑनलाइन होते हैं, तो रिस्पॉन्स सबमिट होता है राइट, रफ वर्क कभी सबमिट नहीं होता, वो बस फॉर्मेलिटी के लिए रखा जाता है कि यू जस्ट हैव अपीयर द एग्जामिनेशन। ये आप कैसे करेंगे, यहाँ पे देखो अभी तो वो अभी 29 को किसका है, हाँ तो ऑनलाइन, हाँ हाँ तो अभी देखो सर, क्योंकि आपको वो आ गया इंस्ट्रक्शन आया क्या, ये कोविड, हाँ कोविड का नहीं पता ना इसीलिए, अगर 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 ऑफलाइन हुआ ना, मैंने आपको लिखना है ना, तो आप ऐसे बिल्कुल रिप्रेजेंट कर सकते हैं राइट। ओके, लेट्स डिस्कस विथ अ मोर वेरी गुड क्वेश्चन, यहाँ आ जाइए। अब आपको एक सेकंड के लिए अभी एक कंसेप्ट सिखाना, फिर आते हैं। व्हाट विल बी द इफेक्ट, सपोज दिस इज द वायर एंड आई गेट अ टू पाथ, यस यस प्लीज, तो तब तो आपको अब में लिखना पड़ेगा,
यस सो दिस इज द 10, थैंक यू सो मच. व्हाट्स योर गुड नेम? कुणाल और कार्तिक? ओके गुड. सो ओके इफ दिस इज 15 ओम ओके एंड नाउ दिस इज 10 ओम. नाउ इफ यू वॉन्ट टू डू दिस क्वेश्चन लेट्स टेक सम वेरी गुड. मैं साइड में कर लेता हूँ लेकिन आपको दिख जाएगा. लेकिन ऐसे लिखूंगा आपको दिखेगा नहीं. 25 00 3 5 ओके लेट्स डिस्कस. ओके लेट्स अज्यूम फ्रैक्शन में आएगा. नॉट अ बिग डील. 20 वोल्ट. सो वी नो हाउ टू कैलकुलेट द आर इक्विवेलेंट. ऐसे कैलकुलेट करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई करो. जस्ट हैव टू राइट दिस प्लस ऐड कीजिए. हाउ डू वी गेट कैंसिल कीजिए. वेरी गुड. कितना आया ब्रदर? कितना आया? ओके गुड. सो 16 आ गई ना. और तो वी विल बी इक्वल टू हाउ मच? 20 और आई विल बी इक्वल टू 20 अपॉन 16 विच विल बी इक्वल टू 10 अपॉन 8 5/4 1 पॉइंट समथिंग. ओके हाउ मच करंट विल बी फ्लोइंग थ्रू दिस? दिस इज माय क्वेश्चन. अब इसमें से कितना करंट फ्लो करेगा? हु वांट टू आंसर दिस? या ओके ओके आई थिंक कार्तिक डू यू नो करंट डिवीजन रूल? बिल्कुल सही बात है. तो इफ यू वांट टू कैलकुलेट द करंट थ्रू द 515 ओम वाला ना, यू जस्ट हैव टू राइट द टोटल करंट. टोटल करंट आप लोग लिखिए इनमें. थ्रू द रेजिस्टेंस यू वांट टू कैलकुलेट द करंट, उसके अपोजिट वाले को यू जस्ट हैव टू राइट एट द नोमिनेटर and add the what we call denominator. What we have to do, we just have to do the algebraic addition. This means 15 plus 10 5/4. यहाँ 15 है तो यहाँ 10 है, याद रख लीजिएगा. इट्स रेसिप्रोकल राइट. 10 25. देखते हैं आपका आंसर सही है कि रॉन्ग है. दिस विल बी गोइंग टू बी व्हाट? दिस विल बी गोइंग टू बी 2. तो दिस इज 1/2. 0.5 आया है क्या आपका? यस. ओ माय गॉड ऑसम ऑसम मैन. ओके इसमें कितना जाएगा? जस्ट डू एवरीबॉडी विथ मी. कैसे करेंगे? दो मेथड से करेंगे. आई 10 टोटल करंट इसमें निकालना है. सामने वाले को वी जस्ट हैव टू पुट अपवर्ड. टोटल एल्जेब्रिक समेशन इसको अभी अभी सीखना है सबको. ओके दिस इज द वे हाउ वी हैव टू सॉल्व. टोटल करंट वी गेट 3/4 ये आ गया. सो इफ यू जस्ट गेट दिस करंट. टोटल करंट हमें पता है, इसको माइनस करके भी ले सकते थे. यहाँ पे टोटल करंट 5/4 माइनस 1/2 वी ऑल्सो गेट अ 4. दिस इज द 10 माइनस 2 वट एवर वी 8/4 जो भी आएगा सेम ही आएगा. दोनों में आप ले लेना या कुछ मिस्टेक्स होंगे. तो दिस इज द वे हाउ वी सॉल्व दिस. अब आप इसमें वोल्टेज निकाल सकते हैं. वी कैन इजिली कैलकुलेट द पावर. गॉट इट? ओके गुड. अब हम क्वेश्चंस पर चलने जा रहे हैं. टेक अ प्लेन पेपर. अपने पास पेपर रख लीजिए एवरीबॉडी. मानिए यू आर जस्ट गिविंग द पेपर इन द फ्रंट ऑफ मी. मैं आपका दोस्त राइट. तो यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन. जो जो क्वेश्चंस हम करेंगे आपको ट्रीट करना है कि आप पेपर में बैठे हुए हैं. जस्ट फील दैट फीलिंग. तो डर नहीं लगेगा पेपरों के टाइम में. यू विल डू योर बेस्ट राइट. अब हम क्वेश्चन निकालने वाले हैं. एक सेकेंड वेट कर लीजिए.
डू द फर्स्ट क्वेश्चन जल्दी से। ओरली करना है सर। ओके गुड। ऑसम परफेक्ट परफेक्ट। एवरीबॉडी गेट द सेम आंसर। गुड। गॉड ब्लेस यू ऑल जीनियस बॉय। ओके देखो कितने लंबे लंबे किए इन्होंने। आपने एक सेकंड लगा हमने लगा दिया। ओके गुड। आई रियली फील प्राउड ऑन यू ऑल। जस्ट डू दिस क्वेश्चन क्लास। डू दिस क्वेश्चन सोरली। ओरली करना है। सॉरी सिक्स और थ्री। सॉरी आई जस्ट कांट। ओके योर नेम इज आई थिंक कार्तिक ना। अच्छा मतलब आपका नाम दो है कुणाल भी और कार्तिक भी राइट। अच्छा अच्छा आपका दो नाम है। ओ सॉरी तो ओके सो यू। अच्छा तो सिंगल मैन गिविंग द आंसर फॉर द टू मन राइट। ओके ओके हाउ डू वी सॉल्व दिस। किसका किसका आ गया सर। ओके जस्ट आई एम जस्ट गोइंग टू डू दिस। आई एम जस्ट वांट टू टीच वन वेरी ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट। दिस इज द सिक्स। दिस इज द वन ओम। दिस इज द टू ओम। दिस इज इन पैरेलल तो ये भी सिक्स हो जाएगा। तो सिक्स बाई वन सिक्स बाई टू गेम क्लोज। एग्री और नॉट। लेकिन ये तभी किया जब यहाँ पे कोई रेजिस्टेंस नहीं था क्लास याद रखिएगा आप। इफ इफ देयर विल बी एनी रेजिस्टेंस ना लेट्स आई एम जस्ट गिविंग वन मोर एग्जाम्पल। इसका करो आप। नाउ डू द सेम क्वेश्चन। दिस इज द थ्री दिस इज फोर। यस कुणाल कार्तिक बहुल्या आर्यन राजवीर प्लीज डू दिस। दिस इज थ्री बाय द वे। नाउ कैलकुलेट द करेंट वोल्टेज अक्रॉस इच। थ्री और फोर है। हाँ यस कोई बात नहीं। यस फ्रैक्शन में बताना प्लीज है ना। वेरी गुड फ्रैक्शन में बताना। टाइम वेस्ट है ना बिल्कुल नहीं होगा। व्हाट इज 21 बाई 13 प्लीज। ओके सो व्हाट इज द वोल्टेज अक्रॉस दिस टू। यही है या प्लीज। 42। ओके ऑसम। और इसमें कितना होगा। ट्वेंटी। अच्छा एक बात बताइए। ओके मैं बताता हूँ मैं कैसे करता है इसको। मैंने करंट निकाल लेता तो इसका वोल्टेज निकाल लेता। मैं उस वोल्टेज को इसमें से माइनस कर देता। वोल्टेज ये वाला मिल जाता। दोनों में वोल्टेज सेम रहता और इजीली हम कैलकुलेट कर लेते। एग्री और नॉट। वही किया है क्या। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। और किसी ने। आपने कैसा किया कुणाल। हाँ सही है ना वोल्टेज माइनस करके ना। गुड। अच्छा एक और तरीका सिखा दूं मैं। आप यहां पे करंट डिवीजन भी लगा सकते हो इस वाले पॉइंट पे। इस वाले पॉइंट पे राइट। इसमें करंट अलग इसमें करंट अलग। यहां पे आप करंट डिवीजन भी लगा सकते हैं आप।
किसको किसको ये बात समझ में आ गई? गुड गुड गुड, ऑसम, परफेक्ट। कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, ओके, जस्ट डू दिस क्वेश्चन क्लास, ओरली करना है जेंटलमैन, जल्दी कीजिए, दम दिखाइए। क्या सबका आ गया? गुड गुड, आई एम हैप्पी बहुल्या, वेरी गुड। आर्यन आप है यहाँ पे? ओके, यस कुणाल कार्तिक, कितना आया आप लोगों का? आ गया, ओके। आर इक्विवेलेंट कितना आया? ओह वेरी गुड, ओके। वोल्टेज कितना आया सबके थ्रू? अच्छा ये करना, अभी इसको कीजिए, वोल्टेज अक्रॉस इच, नो चीटिंग, ओके, ऑसम भाई, परफेक्ट, हैप्पी, यस बोलिए, आपका भी सेम आया क्या? आपने सबसे पहले आंसर दे दी, ओके गुड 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 गुड। चलिए आ जाइए, डू दिस क्वेश्चन, ओके कोई क्वेश्चन आ जाए, नहीं आया है, जस्ट वेट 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 वेट। डू दिस वन, दिस वन क्वेश्चन फोर, ओरली करना है, ओरली करना, नो पेन पेपर, ऑसम भाई, परफेक्ट भाई, ऑसम। नेक्स्ट फाइव कीजिए जल्दी से, नो पेन एंड पेपर, ऑसम। इसका कीजिए सिक्स कीजिए, बहुल्या कहाँ गए, सो गए, करो। ओरली करना है, नो पेन पेपर, 32, ऑसम भाई, ऑसम। सेकंड सेवेंथ विदाउट पेन एंड पेपर, ऑसम भाई, परफेक्ट परफेक्ट। एट कीजिए विदाउट पेन एंड पेपर, आर अब ऊपर, ओ नहीं नहीं 2 वोल्ट, आर यू श्योर? गुड, 2 वोल्ट भाई। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 कीजिए, ओरली करना है, 9, थोड़ा छोटा करने दो इसको, यस ओरली करना है 9, जल्दी। फोर्थ वाला, सेकंड वाला, भाई का सपोर्ट सेकंड वाले के साथ है, कौन कौन सेकंड है मेरे साथ, थैंक यू सो मच। और कौन मेरा सपोर्ट दे रहा है? ओके थैंक यू, और कोई है? बहुल्या, बहुल्या कहाँ गए? रोना बंद करो, देखो फोर इसलिए नहीं होगा, रोना बंद कीजिए बहुल्या, आप यहाँ देखिए,
नहीं, नथिंग नथिंग। देखो वोल्टेज सबके थ्रू कांस्टेंट है ना, बोल रहे देखो ना आप, सब में वीवी लग रहा है, देखो आप तो हो गया काम, डन हो गया। आप क्या देखना है इसमें, 10 kJ, थोड़ा सा IQ आपको समझ। हाँ वी स्क्वायर बाई आर। अरे पावर बोला ना मैंने, पावर के कितने, पावर ए पावर का फॉर्मूला कितना बताया मैंने, कौन बताएगा? दो फॉर्मूला, वी स्क्वायर बाई आर, आई स्क्वायर बाई आर। ये वाला कब लगाओगे? सीरीज। ये कब लगाओगे? पैरेलल। राइट। नहीं, देखना ही नहीं चाहिए था ना, क्योंकि मैंने बताया था ना पैरेलल में ही। कहाँ गया वो? ओके ये कहाँ आ गया? एक सेकंड, कम टू द नेक्स्ट पार्ट। एक दो क्वेश्चन और करते हैं फिर आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। हाँ बिल्कुल, आर्यन कहाँ चले गए थे? इसको करो आर्यन, एक सेकंड वेट करो। 10 करो, कुणाल कार्तिक, आर्यन, बहुल्या, राजवीर, जल्दी। सियोर, एक सेकंड वेट कर लो, देखो आ गया। एक सेकंड और छोटा करने दो इसको यार। लो वन एंड टू, वन एंड टू, वन एंड टू, वन एंड टू। ओके कौन सबका 1 और 2 आ गया क्या? ओके ओके ओके, जस्ट डू वन थिंग, टेक अ ब्रेक फॉर 1 मिनट, हैव सम पेनल्टी ऑफ वाटर, कम बैक, वी विल स्टार्ट विद अ न्यू चैप्टर। जस्ट मैं अब टाइमर लगा रहा हूँ मैं फॉर द 1 मिनट पानी पे। नहीं इस चैप्टर में नहीं है। हाँ उसके बाद अभी करा देता हूँ मैं, राइट। इसके पहले वाला है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटर। आप बोलोगे तो कल करा दूंगा, मेरे को दिक्कत नहीं है। प्लीज हैव सम वाटर, जल्दी आ जाइए, टाइमर लग गया है। हार्डली बाय भाई। जल्दी आइए, कम बैक, जस्ट टेक 1 मिनट। प्लीज कम, आ गए आप लोग? ओके लेट स्टार्ट। सो वी आर मूविंग टू द मैग्नेटिज्म, राइट? इफ यू हैव सम गेट सम टाइम इन बिटवीन दैट,
जो आपके डाउट्स हैं वो भी हम ले लेंगे, उस चैप्टर को मैं पूरा पूरा ख़त्म ही करा दूंगा, राइट। सो डू नॉट हैव टू वरी अबाउट दैट, राइट। सो अभी हम फोकस करेंगे मैग्नेटिज्म पे, तभी मैंने आपको थोड़ा, क्योंकि अब टॉपिक थोड़ा सा चेंज हो गया, ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल है और रैंक को इम्प्रूव करने के काम आता है चैप्टर है, मतलब इसमें वही काम कर सकता है जिसके अच्छे कंसेप्ट है, जिसको किसी अच्छे कॉलेज में जाना ही जाना है किसी भी किसी कीमत पे। तो जस्ट हैव टू है ना फोकस ऑन डैट, प्लीज बी स्टार्ट, है ना। ओके, आई इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट, जैसे हम लोगों ने अभी किया, आपको थोड़ा सा 15 मिनट अभी थोड़ा सा शांत रहना पड़ेगा, और आप में जैसे आपने ओरली किया इसमें आपको उससे भी कम टाइम लगेंगे, लेकिन यू जस्ट हैव टू गिव मी हार्डली 25 मिनट्स विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, राइट। इट्स नॉट अ डिस्टर्बेंस। उसके बाद आप डाउट्स बिल्कुल पूछिएगा। फ्रॉम माई साइड आई हैव नेवर टेल एनी वन, डू नॉट आस्क एनी डाउट, यू कैन टेल एनी थिंग इन बिटवीन द क्लास। लेकिन मेरा काम क्या है अभी, सर्विंग एटीट्यूड, मेरा अभी फोकस क्या है, मेरा गोल क्या है कि आप सबको इस टॉपिक में जो मैं लिख रहा हूँ मैं आपको मास्टर बनाना है। मैं करंट इलेक्ट्रिसिटी भूल गया, अब मैं इस पर फोकस करने वाला हूँ, तो आप स्टार्ट हो जाइए। कुछ भी नहीं लिखना है, स्क्रीनशॉट बीच में आपको लेते रहना है, वो आपके काम की चीज़ है। ओके, लेट स्टार्ट। सो व्हाट डू मीन बाय द मैग्नेटिक फील्ड? मैग्नेटिक फील्ड क्या है? सो क्या है मैग्नेटिक फील्ड? सपोज आपके पास कोई मैग्नेट है, इफ यू हैव अ मैग्नेट लाइक दिस, नॉर्थ पोल होगा, साउथ पोल होगा, नॉर्थ पोल से स्टार्ट करेंगे, साउथ पोल से टर्मिनेट करेंगे, नॉर्थ पोल से स्टार्ट करेंगे, साउथ पोल से टर्मिनेट करेगा। लेकिन ये जो फील्ड लाइन है इसकी कुछ प्रॉपर्टी होती है कि मोर विल बी द फील्ड लाइन, तो नंबर ऑफ फील्ड लाइन, फील्ड लाइन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्ट्रेंथ, फर्स्ट प्रॉपर्टी। सेकंड क्या है, टेंजेंट जो होगा एट एनी पॉइंट, एट एनी पॉइंट गिव डायरेक्शन। सेकंड पॉइंट क्या है, इट्स ऑलवेज फ्रॉम द क्लोज लूप, यहां से अंदर में फॉल करते हैं, साउथ से नॉर्थ जाते हैं। ये जो प्रॉपर्टी है जो मैं दोबारा लिख रहा हूं, ये वाला, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में नहीं होता है, दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड में होते हैं। वहां एक और प्रॉपर्टी क्या था, नो टू इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कैन क्रॉस विच ईच अदर एट एनी पॉइंट। व्हाई इट सो, बिकॉज एट द पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन इंटरसेक्शन वी गेट अ टू डायरेक्शन विच इज प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल। ओके, डज दिस मैग्नेट इज द ओनली सोर्स फॉर द मैग्नेटिक फील्ड? आंसर इज नो। सो व्हाट वेयर द अदर सोर्सेज फॉर द मैग्नेटिक फील्ड? तो सोर्सेस जो है, द फर्स्ट सोर्स है करंट कैरिंग कंडक्टर। अ करंट कैरिंग कंडक्टर ऑलवेज प्रोड्यूस द मैग्नेटिक फील्ड लाइक दिस, इट विल प्रोड्यूस अ मैग्नेटिक फील्ड लाइक दिस। सो एट एनी पॉइंट पी वी विल गेट अ मैग्नेटिक फील्ड। ओके, सो वी हैव एनी फॉर्मूला टू कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड? यस, वी हैव अ मैग्नेटिक फील्ड, वी हैव अ फॉर्मूला टू कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड। जैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करते थे गॉस लॉ से, वैसे इसके भी फॉर्मूले हैं कैलकुलेट करने के। जो बिल्कुल जो एलिमेंट्री फॉर्मूला है वो है म्यू नॉट अपॉन 4 पाई आई डी एल क्रॉस आर अपॉन आर क्यू। दिस इज इन अ वैक्टर फॉर्म। डू वी हैव द अनदर फॉर्मूला इन एनी अदर फॉर्मेट? दिस इज डी बी, येस, ए स्मॉल वट वी कॉल मैग्नेटिक फील्ड, एंड दिस इज द करेंट आई, दिस इज द डी बी, राइट। ओके, सो इफ यू वॉन्ट टू राइट दिस इन दिस अनदर फॉर्म, तो आई डी एल आर साइन थीटा विल बी इक्वल टू आर क्यूब, आर आर विल बी गोइंग टू बी कैंसिल आउट, सो दिस इज विदाउट द वैक्टर फॉर्म, आई डी एल साइन थीटा अपॉन 4 पाई। वट वी कॉल टू दिस, दिस इज कॉल्ड बॉयट सॉवेट लॉ। एक बंदे का नाम था, जैसे आप लोगों का नाम है, ऑन द ऑनर ऑफ हिज नेम ही दिस फॉर्मूला इज प्रपोज्ड बाय हिम, दैट्स व्हाई यू कॉल्ड दैट।
अब आपको याद क्या करना है, जो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें तो मार्क्स से मतलब है। तो अगर ये कोई करंट है इनफाइनाइटली लॉन्ग है, तो किसी फिक्स पॉइंट पी पे इफ यू वांट टू कैलकुलेट, हम ऐसे करेंगे, ऐसे लाइक दिस। सपोज आपके पास ए वाला वैल्यू लिखा रहा है थीटा वन है, दिस इज फाई वन। इस वाले फॉर्मूले में थीटा वन ए वाला था थीटा वन, थीटा जो भी है, लेकिन इस वाले फॉर्मूले में दिस इज द डी। सो फॉर्मूला होता है इन्फिनाइटली लॉन्ग का, म्यू नॉट आई अपॉन 4 पाई इंटू डी, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, वी जस्ट हैव टू टेक साइन फाई वन साइन फाई टू, दिस इज द बेसिक फॉर्मूला। अगर इन्फाइनाइटली लॉन्ग हो तो क्या करेंगे, फॉर इन्फाइनाइटली लॉन्ग बी को क्या लिखेंगे, म्यू नॉट आई अपॉन 4 पाई इंटू डी, लॉन्ग है 1 प्लस 1 टू हो जाएगा, म्यू नॉट आई अपॉन 2 पाई इंटू डी, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड। ये आपको याद कर लेना है, ये वाला जो फॉर्मूला मैंने अभी बताया है, ये वाला थोड़ा बहुत आपको याद रख लेना है। ओके हाँ, साइन फाइव वन, यस यस, साइन फाइव वन साइन फाइव टू, दिस इज फाइव वन फाइव टू, और जो ऊपर वाला लिखा था ए वाला फॉर्मूला, ए वाला दिस इज थीटा। यस कार्तिक, ओके गुड। सो अब मैं क्या बोलने वाला हूँ, अब आपको अपने साथ ले लिया होगा, ओके रिकॉर्डिंग है, कोई बात नहीं। ओ हो हो, ओके ओके, मैं तुरंत लिख रहा हूँ, तुरंत आप लिख लीजिए, म्यू नॉट आई अपॉन 4 पाई इंटू डी, दिस इज साई फाई वन, दिस इज साइन फाई टू, ये आपके बोर्ड में भी आएगा, इन्फाइनाइटली लॉन्ग है, म्यू नॉट आई अपॉन 4 पाई इंटू डी, 1 प्लस 1 विल बी इक्वल टू 2, तो फॉर्मूला हो जाएगा म्यू नॉट आई अपॉन 2 पाई इंटू डी। ये इन्फाइनाइटली लॉन्ग, वेरी वेरी लॉन्ग एट अ डिस्टेंस ऑफ पी, क्योंकि दोनों दोनों एंगल जो हो जाएगा 90-90 हो जाएगा ना, इसलिए मैंने ऐसा कर दिया। नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, सपोज आपके पास कोई लूप है ऐसा, इसमें करंट जा रहा है, तो अगर यहाँ पे आपको निकालना है, तो यहाँ पे एक सर्किट होता है, उसको बोलते हैं, इसमें निकालना है, निकालिए आप, कैसे निकालोगे, डी बी विल बी इक्वल टू म्यू नॉट अपॉन 4 पाई आई डी एल आर साइन थीटा, साइन थीटा विल बी गोइंग टू बी 90 ना, आर और डी एल, यहाँ पे डी एल ए वाला आर है, तो आप अगर मेरे को देखो, ये कहाँ गया ये मेरा, ये जो अगर आप मेरे को देखोगे, सपोज ये कोई सर्कल है, ऐसे ऐसे घूम रहा है, ये क्या कर रहा हूँ मैं, ऐसे ऐसे इसको घुमा रहा हूँ मैं, ऐसे ऐसे घुमा रहा हूँ इस ब्लैक पेन को, देखिए आप गौर से, मैं हॉरिजॉन्टल कर रहा हूँ ऐसे, देखो ऐसे ऐसे किया ना मैंने। सपोज आपने एक एलिमेंट यहाँ लिया, तो इसका डी एल जो होगा ऊपर होगा, और आर ऐसे है, तो इनके बीच का एंगल कितना है, 90 डिग्री, साइन 90 की वैल्यू कितनी होती है, 1। तो आप देखिए डायग्राम में, इस वाले में साइन 90 करो, साइन 91, डी एल को इंटीग्रेट करो, दिस इज आर स्क्वायर बाय द वे, सो आर आर गोइंग टू बी कैंसिल आउट, म्यू नॉट आई 2 पाई इंटू आर अपॉन 4 पाई इंटू आर, कैंसिल म्यू नॉट आई अपॉन 2 आर, दिस इज, ये भी आपको फॉर्मूला काम आएंगे। एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो आपको याद कर लेना है, ये दोनों फॉर्मूला आपके फिंगर पे याद होना चाहिए। चलिए अब एक सवाल है कि हाउ डू वी गेट अ डायरेक्शन, क्योंकि डायरेक्शन से सवाल आना ही आना है, जो हम सबको बड़ा टफ लगता है। डायरेक्शन कैसे पता करेंगे, इसके लिए पहले मैं डायग्राम बनाता हूँ, फिर मैं अपने आप को आपके सामने प्रेजेंट करूँगा। सपोज सुनना है फोकस के साथ, कुछ भी नहीं लिखना है, कॉपी करते रहिएगा। दिस इज द करंट आई, एट अ पी पॉइंट वी हैव टू कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड। सो क्या करेंगे आप क्या करेंगे, वट यू हैव टू डू, सपोज करेंट इज गोइंग इन दिस डायरेक्शन, मेरा वाला राइट है, तो आपका वाला अपोजिट हैंड निकालना, माई हैंड इज राइट हैंड, आपको भी राइट हैंड ही निकालना है अपना। वट वी हैव टू डू इन द डायरेक्शन ऑफ करंट, वी जस्ट हैव टू पॉइंट दिस फिंगर, थंब वाला को डायरेक्ट करना पहले सीखना है, उसके बाद से मैंने कर दिया। इफ आई वांट टू कैलकुलेट एट दिस पॉइंट, इस वाले पॉइंट पर निकालना है हमें,
तो मैं क्या करूंगा, जहां पे निकालना है वहां पे जो फोर्थ फिंगर दिख रहा है उसको पॉइंट आउट कर रहा हूं मैं। तो यहाँ पे डायरेक्शन जो है आपके टूवर्ड है, आप लोग एक साथ मेरे साथ साथ कर लीजिएगा अपने हाथ निकाल के। इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट एट दिस पॉइंट, 3D नहीं दिख रहेगा आपको, तो आपको ऐसे जाना पड़ेगा। यहाँ पे मेरे साइड होगा, यहाँ पे इधर होगा। सो वी हैव अ, जैसे जैसे क्या बोला मैंने, यहाँ पे इधर इनवर्ड, यहाँ पे आउटवर्ड। आउटवर्ड अलग है, इनवर्ड अलग है। तो आपको क्या करना है, इनवर्ड आपको पता है, आउटवर्ड आपको पता है, इट मेक अ सर्कल, ऐसे ऐसे लाइन में मूव करेगा ये, आप याद कर लीजिएगा। तो बी का फॉर्मूला आपको पता है, इसको बोलते हैं ये डायरेक्शन किसको किसको समझ में आ गया। ठीक है, मैंने क्या किया, आप मेरे साथ अपना राइट हैंड निकाला, आपने निकाल लिया, थंब को इस डायरेक्शन में पॉइंट आउट करो जहां पे करंट जा रहा है, कर लिया आपने। पी पे क्यू पे डायरेक्शन बताना है, प्यू पे किधर डायरेक्शन होगा बताइए बहुल्या, इनवर्ड या आउटवर्ड? वेरी गुड। क्यू पे कितना होगा? आउटवर्ड, क्योंकि देखो आप मेरे को देखो, क्यू जब निकाल रहे हो आप, तो ये मेरा हाथ है, क्यू तो इधर बाहर जा रहा है ना, मेरा अंदर का मतलब आपका बाहर। हाँ, कार्तिक और कुणाल को आया, गुड। चलिए अब क्या हुआ सुनना है, अभी माइक ऑफ कर लीजिए, कुछ और पूछना है तो अभी पूछिएगा आप, अभी मैं मौका दूंगा आप सबको। तो अब क्या होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट था। सो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, निकालते कैसे हैं? तो एक जैसे क्या है कि अब इसको एक रिप्रेजेंटेशन है, व्हाट इज रिप्रेजेंटेशन, दिस क्रॉस मीन्स व्हाट, क्रॉस मीन्स मैग्नेटिक फील्ड इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, क्रॉस फील्ड मीन्स मैग्नेटिक फील्ड इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, बी डाउनवर्ड डायरेक्शन, डॉट मीन्स व्हाट, मैग्नेटिक फील्ड इन द अपवर्ड डायरेक्शन, बी अपवर्ड डायरेक्शन। ये पता है, ये पता है। अब आपको क्या बताया मैंने आपको, मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स क्या है, व्हाट आर द सोर्सेस फॉर द मैग्नेटिक फील्ड। इसका आंसर है, सोर्सेस क्या क्या है, तो करंट कैरिंग कंडक्टर, और दूसरा है मैग्नेट, और मैग्नेट है, करंट कैरिंग कंडक्टर है, और मैग्नेट्स तो है ही है, और एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल भी है। अब आपको सुनना है, अभी आपने क्या क्या सीखा, मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, नंबर ऑफ फील्ड लाइन क्या होता है। अब जो डिस्कस करने वाले हैं, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, लिसन फर्स्ट, व्हाट वी हैव टू डिस्कस, सुनना आपको पहले। सपोज दिस इज अ गिवन सरफेस, दिस इज अ गिवन सरफेस, ऐसे आपको बताना है कि सपोज, लिसन फर्स्ट, सपोज हमारे पास एक नोटबुक है, नंबर ऑफ फील्ड लाइन गोइंग अपवर्ड परपेंडिकुलर टू दिस सरफेस, ए फिर से लिसन फर्स्ट, नंबर ऑफ फील्ड लाइन मूविंग परपेंडिकुलर टू दिस सरफेस थ्रू द गिवन एरिया, दिस इज द स्केलर क्वांटिटी, नंबर से बात कर रहे हैं, वी आर टॉकिंग इन द टर्म्स ऑफ नंबर,
सो वी कॉल इट अ मैग्नेटिक फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स। मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है? नंबर ऑफ फील्ड लाइन, वी डू नॉट फाउंड दिस दिस टर्मिनोलॉजी, नंबर ऑफ फील्ड लाइन पासिंग परपेंडिकुलर टू द गिवन सरफेस, गिवन सरफेस। फर्स्ट पॉइंट, इसमें क्या होएगा? दिस इज कॉल्ड व्हाट, क्या बोलते हैं इसको, व्हाट वी कॉल टू दैट, नंबर ऑफ फील्ड लाइन पासिंग परपेंडिकुलर टू द गिवन सरफेस आर कॉल्ड मैग्नेटिक फ्लक्स, इसको मैग्नेटिक फ्लक्स बोलते हैं। व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर द फ्लक्स? फ्लक्स विल बी इक्वल टू बी डॉट ए, बी ए कॉस थीटा, वेयर थीटा इज द एंगल बिटवीन मैग्नेटिक फील्ड एंड एरिया वेक्टर। सो बी डॉट ए, मैक्सिमम फ्लक्स कब होगा? When the theta should be, cos theta should be going to be zero, जो perpendicular हो। आपको पता है ना, area vector is also vector quantity, area vector. If you want to calculate the direction for this, if you want to calculate the direction for this, how should we calculate class? कैसे calculate करेंगे आप? So to calculate the direction, what we have to do for this? इसका direction आपके side होगा। इसका direction perpendicular to the surface, for this area direction should be perpendicular to this, for this perpendicular to this. So मैंने बोला कि magnetic field ऊपर है, ऐसे surface रखा हुआ है, तो इसका area vector should be also in the same direction for the magnetic field. किसको ये बात बिल्कुल समझ में आ रहा है? Area is a very good, क्योंकि this is the conceptual topic. Area is a vector प्रोडक्ट ना, वेक्टर क्वांटिटी, द एरिया शुड बी गोइंग टू बी परपेंडिकुलर टू द सरफेस। ये वाला सरफेस आपके सामने जो दिख रहा है ना, इसके परपेंडिकुलर होगा क्लास, दिस इज द एरिया वेक्टर का डायरेक्शन, और मैग्नेटिक फील्ड भी ऊपर है, दोनों का बीच का एंगल जीरो, सो फ्लक्स शुड बी गोइंग टू, यस वेरी गुड, ओके। तो अब क्या है, हमें बी पता है, ए पता है, कॉस जीरो पता है, फ्लक्स शुड बी गोइंग टू बी मैक्सिमम। मिनिमम कब होगा? फ्लक्स विल बी गोइंग टू मिनिमम माइनस बी इंटू ए, ये मैक्सिमम था, ये वाला मिनिमम था, ये आपको याद करना है। अब सवाल क्या है, जैसे सपोज हमने क्या किया, अब आपको धीरे धीरे अब आते हैं टॉपिक पे, अब तो अभी तो वी आर जस्ट डूइंग द वार्म अप, कैसे कैसे, अब तो अब आपको सब कुछ बताने वाला हूँ ऑन द बेसिस ऑफ द फॉर्मूला। फॉर्मूला दो मैंने आपको बता दिया। तो होता क्या है, सपोज आपको मैंने एक मैग्नेटिक फील्ड दे दिया ऐसे, इस मैग्नेटिक फील्ड का मतलब कोई बताएगा, डायरेक्शन शुड बी अपवर्ड और डाउनवर्ड, हु वांट टू टेल फर्स्ट? वेरी गुड, तो अगर डाउनवर्ड होगा एंड व्हाट वी कॉल कार्तिक, एंड दिस इज द क्यू चार्ज मूविंग विद द स्पीड वी, सो दिस क्यू चार्ज will experience a force when it passes through this. So somebody has given this formula, you do not have to remember that fellow, you just have to remember this q v b sin theta. So k should be equal to 1 q v b sin theta. So when the angle should be going to be 0 degree between the v and the b, and the b angle should be 0 degree, no force will be going to be exerted. First point. Second क्या है, if you throw the particle perpendicular to the given surface, QVB sin 90 degree, ये जो value होगा QVB will be equal to perpendicular to the given surface. In that case, the forces will be, force will be act perpendicular to the
given direction and particle will move in a circular path. Now circular path, listen very carefully. आपको पता है कि if any particles, अगर कभी भी अगर force अगर perpendicular होते हैं velocity के, the particle will be move in a circular path. कौन कौन इस बात से agree कर रहा है? Whenever force will be perpendicular to the velocity, path will be circular. Agree na? Very good. So in this case, okay, good. So listen first, Bahulya, Karthik and the what we call Kunal. It's very important point. Please do not write anything. Aram se baith jaiye. Suniye pehle. Force kidhar laga? Okay, good. Thank you so much. Force kidhar laga? Perpendicular. So force would be going to be QVB. Will provide the necessary centripetal force. It will be equal to MV square by R class. अब क्या करेंगे हम, वी वी कैंसिल एंड द एम वी आर विल बी इक्वल टू क्यू इंटू बी. वी कितना होगा सर? क्यू बी इंटू आर अपॉन एम. ओके, हाउ डू वी कैलकुलेट द टाइम पीरियड? तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला कितना होता है? टोटल डिस्टेंस, आर रेडियस है ना, तो 2 पाई आर अपॉन वेलोसिटी. जस्ट पुट दिस वैल्यू, क्यू वी बी आर अपॉन एम, वी गेट दिस वैल्यू क्लास, वट यू आर आर कैंसिल, 2 पाई एम अपॉन क्यू बी. सो टाइम पीरियड फ्रीक्वेंसी विल बी इक्वल टू 1 अपॉन टाइम पीरियड, विच विल बी इक्वल टू क्यू बी अपॉन 2 पाई एम. आपने एक चीज ऑब्जर्व नहीं किया, मैंने किया. ये जो टाइम पीरियड है डिस्टेंस पर डिपेंड नहीं करता. देखा आपने, रेडियस के इंडिपेंडेंट है ना, रेडियस के क्या है, इंडिपेंडेंट है. तो मतलब सबका सबकी फ्रीक्वेंसी सेम आएगी, क्वेश्चंस आपके पेपर में आएगा. फोर्स कितना लगा? फोर्स विल बी इक्वल टू क्यू वी बी. लिसन वेरी केयरफुली, वी आर टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट कंसेप्ट. इट्स अ फर्स्ट कंसेप्ट हुआ. अब इससे काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हो आप, टाइम पीरियड निकाल सकते हो, ये सब चीजें आप बड़े हो गए हो, यू कैन डू है ना, हाफ एम बी स्क्वायर. नेक्स्ट कंसेप्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट हैपन, ये तो आपने सिंगल चार्ज को प्लेस किया. इफ यू नीड एनी डेरिवेशन जो मैं लिखने जा रहा हूं, आप तुरंत बता दीजिएगा. ऐसा नहीं सोचना है मेरे को आता होगा नहीं आता होगा, मेरे को सब कुछ आता है जो मेरा सब्जेक्ट है. तो अब मैंने क्या बोला कि आपको मैंने एक रॉड दे दिया. रॉड पे, रॉड में करंट कितना जा रहा है? लेंथ एल है, करंट आई जा रहा है. सो दिस होल, अब क्योंकि रॉड है तो रॉड का मतलब क्या है? मेटल है. तो मेटल है तो इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन विल एक्सपीरियंस अ फोर्स. इलेक्ट्रॉन विल एक्सपीरियंसेस अ फोर्स, वो फोर्स एक्सपीरियंस करेंगे. फोर्स कितना एक्सपीरियंस करेंगे? एफ विल बी इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी. जब आप इसको सबको निकालोगे ना, तो उस केस में आता आई एल बी साइन थीटा. अब क्योंकि सब कुछ 90 डिग्री है, मैक्सिमम फोर्स कितना होगा? आई एल बी, दिस इज एफ. सो दिस इज फोर्स ऑन अ करंट कैरिंग कंडक्टर. करंट कैरिंग कंडक्टर, लिसन फर्स्ट, अभी सुनना है. करंट कैरिंग कंडक्टर इतना लगेगा, ये कंसेप्ट करने जा रहे हैं. अब हमने क्या क्या सीखा, थोड़ा सा मैं स्लो पढ़ा दूं आपको. फोर्स आपको पता चल गया, ओके, फोर्स का फॉर्मूला हो गया फॉर द चार्ज फॉर द कंडक्टर आई एल बी. लिसन वेरी केयरफुली, आई हैव वन कंडक्टर कैरिंग अ करंट आई वन एट अ प्लेस फॉर द पी. व्हाट विल बी द मैग्नेटिक फील्ड एट अ डिस्टेंस ऑफ आर? हु वांट टू टेल मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी हो जाएगी? इनफाइनाइटली लॉन्ग है, तो म्यू नॉट आई अपॉन टू पाई आर.
क्या आप एग्री कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? ओके गुड, ओके यस बाहुल्या, सो गए ठीक है। अपनी लाइट का रूम जो जिस कमरे में आप हैं ना, लाइट को तुरंत पहले आप ऑन कर लीजिए, ये तो आपने लाइट तो डीप रखा होगा है ना, कर लिया आपने ऑन? ओके गुड, मैं कभी भी चेक कर सकता हूँ, डू नॉट वरी। अब यहाँ देखिए, इसमें अभी फोकस करते हैं एनीवे। अब यहाँ पे एक और करंट हमने रख दिया जिसमें करंट जा रहा है आई टू। अब हम जो चार बंदे यहाँ पे ग्रुप में बैठे हैं, हमारा पर्पस है, वी जस्ट हैव टू कैलकुलेट द फोर्स ऑन दिस वायर आई टू, निकालना है। हाउ डू वी कैलकुलेट? तो फोर्स का फॉर्मूला क्या है, क्योंकि तो कंडक्टर है तो कंडक्टर में ये वाला फोर्स लगाएंगे, लेकिन करंट शुड बी गोइंग टू बी आई टू। लेंथ सपोज इसका लेंथ एल है, इट्स एल, बट द मैग्नेटिक फील्ड कौन सा लेंगे हम, ए वाला, जहां पे वन लेंगे। दिस विल बी इक्वल टू म्यू नॉट आई वन अपॉन टू पाई इंटू आर। सो दिस विल बी इक्वल टू म्यू नॉट आई वन आई टू टू पाई इंटू आर, दिस इज द एल, दिस इज द एफ। सो वट वी how do you write this about this? So this is force upon length will be equal to mu naught I1 I2 upon 2 pi into r. This is called force per unit length. Force per unit length and will be equal to mu naught I1 I2 upon 2 pi into r. Force on one ड्यू टू अदर, ये आपको याद रख लेना है। आप रिवर्स करते ना तभी भी सेम आता। म्यून अपॉन फोर पाई की वैल्यू होती है 10^-7। ये म्यू नॉट होता क्या है क्लास? परमेबिलिटी। ए व्हाट इज द मीनिंग? दिस इज परमेबिलिटी, परमेबिलिटी ऑफ द फ्री स्पेस, परमेबिलिटी ऑफ द फ्री स्पेस। यू जस्ट हैव टू रिमेंबर दिस। ये वाला आ गया, ये वाला आ गया। Please write this all the stuff. जल्दी कीजिए, सवाल पूछिए, क्वेश्चन इफ यू हैव एनी वर्ड। ये वाला चलिए, मैंने बोला कि यहां पे करंट I1 है, ड्यू टू दिस करंट एट अ डिस्टेंस P, which is r distance away from this conductor, magnetic field will be equal to mu naught I1 2 pi r. Agree or not? Good. अब यहाँ पे I just have placed another what we call conductor. This current, this conductor carrying a current I2. What will be the force on this conductor I2 wala? Will be equal to I2 L, and this is what? B sin theta, but at this position at point P theta should be going to be 90 degree. L, this is the length of this conductor, and the B is this magnetic field now, what we call B, and I2 is the current. Just put all the value, I2 L B ki value yahan se wale, just substitute this, mu naught I1 upon 2 pi into R, this is F. So we can write force upon length will be equal to mu naught I1 I2 upon 2 pi into R. This is force per unit length. Yes. हाँ, अभी वी आर गोइंग टू डिस्कस, विद इन टू मिनट्स वी आर गोइंग टू डिस्कस। ओके, अब क्या है कि अब एक कंसेप्ट क्या है, लिसन, प्लीज म्यूट योर सेल्फ। कौन है? प्लीज म्यूट योर सेल्फ, म्यूट कर लीजिए बोलिए प्लीज। यहाँ देखिए, दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड। पहले क्वेश्चंस कर लेते हैं फिर आएंगे इस टॉपिक पे, नहीं तो आप भूल जाओगे सारे। थ्री
270 या डू द फर्स्ट वन 3.1 डू इट फास्ट परफेक्टली करेक्ट। आपको आ गया भाई साहब बहुलिया कुणाल कुणाल आपका आया गुड गुड गुड। डू दिस वन 3.2 जल्दी से करना है क्लास। नो चीटिंग जस्ट टेक 2 मिनट खुद से सॉल्व करना है। आई थिंक दैट ये क्वेश्चंस आ गया आपके पेपर में। कर लो वहां अलाउ है बहुल्या कुणाल बताइए कार्तिक अलाउ है वहां पे। ठीक फिजिक्स में मैं इसका इंस्ट्रक्शन देके बताऊंगा या आप लोग कल बताइएगा मुझे। टेस्ला या टेस्ला पता है ना एलन मस्क की कार है राइट गुड। डू दिस वन जो करेगा मेरे तरफ से पिज्जा पार्टी। डू इट फास्ट मैन कुणाल कार्तिक बोल लिया जान लगा दो। ऑसम भाई ऑसम हैप्पी यस यस अभी मैं वर्चुअल कर लें आफ्टर योर रिजल्ट श्योर डन। ठीक है हाँ 800 स्कोर कीजिए पार्टी करेंगे एक दिन फुल है ना सबके साथ। चल बी कीजिए जल्दी से यस यस ये वाला डायग्राम है। बोले सोना नहीं है क्यों सो रहे हो आप तो आंसर अच्छा हाँ नेगेटिव अच्छा नेगेटिव ही क्यों है यस वेरी गुड वेरी गुड। ओके ये देखो आ गया जो मैंने कराया था अभी आप लोगों को ये भी कर ही लो ए वी हैव डन ये जो अच्छा हाँ आप लिख लो व्हेन द करंट्स आर मूविंग इन द सेम डायरेक्शन दे अट्रैक्ट विथ ईच अदर व्हेन दे आर मूविंग विद द अपोजिट डायरेक्शन दे रिपेल विथ ईच अदर राइट गुड। क्या फ्लक्स करवाऊँ कि कुछ क्वेश्चन और कराऊँ बताइए जल्दी से फ्लक्स लैंजेज लॉ ऑफ फ्लक्स वगैरह जो भी है। ओके थोड़ा सा मैं पानी पी लूँ क्योंकि लैंजेज लॉ इज वेरी वेरी टफ टू एक्सप्लेन दिस राइट। ओके तो बोल आ जाइए कुछ बोल रहे हैं आप यस बोलिया
कहाँ गए बोहल्या? बोहल्या है यहाँ पे? कहाँ गए? चलो ठीक है, आ जाएगा वो, कहीं गया होगा सर। ओके लेट स्टार्ट। अब डिस्कस क्या करना है कि आपको क्या कर लेना है कि ये मैग्नेटिक फील्ड है। सपोज कि नंबर ऑफ फील्ड लाइन किसी पार्टिकुलर कंडक्टर में कीप ऑन चेंजिंग। सपोज आपने क्या कर लिया, आपने एक मैग्नेट लिया ऐसे, और आपने एक क्लोज सर्किट लिया। जब ये ऐसे आएगा तो क्या होगा, नंबर ऑफ इसकी स्पीड v है, तो व्हेन दिस मैग्नेट अप्रोचेस टुवर्ड दिस क्लोज क्वाइल, सो व्हाट हैपन, एज इट हैज अ वेलोसिटी, नंबर ऑफ फील्ड लाइन, नंबर ऑफ फील्ड लाइन थ्रू द गिवन क्रॉस सेक्शनल एरिया कीप ऑन चेंजिंग अच्छा आप इसको जब अवे भी लेकर जाओगे तभी भी नंबर ऑफ फील्ड लाइन विल कीप ऑन चेंजिंग थ्रू दिस सर्किट। सो ओके, सो देयर वाज वन साइंटिस्ट, हिज नेम इज फैराडे। सो ही कंक्लूडेड वन थिंग कि व्हेनेवर अ मैग्नेट मूव और व्हेनेवर देयर विल बी द चेंज इन द मैग्नेटिक व्हाट वी कॉल्ड whenever there will be the change in the what we call magnetic flux, what happen, induced EMF will be induced in a circuit and the magnitude of induced EMF will be given by the what we called this Faraday law. Phi is flux, dt is time, and the E will be equal to minus n d phi by dt. This n represent number of turn, and the d phi is total flux, change in a flux. Yes, in a given interval of time. Number of turns, now suppose this is the single turns, right, Kunal? And if you increase this turn, so the EMF will be generated by each of them, and we just have to add them algebraically, right? So we are considering the only one. Negative sign dikha raha hu main aapko. This agla mera sawal wahi tha. नेगेटिव साइन इंडिकेट दैट डायरेक्शंस ऑफ द करंट, बोले आ गए, डायरेक्शंस ऑफ द करंट विल बी सच दैट इट विल अपोजिट द कॉज। डायरेक्शन कैसा होगा कि उस सोर्स को ही अपोज करेगा, अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा इसके लिए, यू जस्ट हैव टू रिमेंबर फ्यू थिंग्स। रूल नंबर वन, अगर एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो नॉर्थ पोल होएगा। अभी आपको प्रैक्टिकली प्रूवन है, अभी आप याद कर लीजिए। हाँ क्यों, बहुल्या बोल रहे हैं? हाँ बता रहा हूँ मैं, अभी थोड़ा सा आपको याद करना पड़ेगा एक सेकंड के लिए। साउथ पोल, मैं सब कुछ बताऊंगा। साउथ पोल के लिए क्या करेंगे, क्लॉकवाइज करेंगे। अभी सुनना है एवरीथिंग, आई विल जस्ट टीच यू। यस करंट डायरेक्शन। अभी आपका काम बिल्कुल सिंपल आसान हो जाएगा, सुनते रहना। एक बात बताना,
अगर आप यहाँ पे नॉर्थ लाओगे, सुनना एक एक करके, फोकस प्लीज, कुछ भी नहीं लिखना आप लोगों को, वेलोसिटी वी है, एक क्लोज सर्किट है मान लो। तो अब जब ए वाला आएगा तो इसको अपोज करने के लिए यहाँ पे नॉर्थ पोल लगाऊंगा या साउथ लगाऊंगा, ये इंक्रीजिंग स्पीड है, मेरे को अपोज करना है मेन मैग्नेट को, तो मैं क्या लगाऊं, साउथ पोल या नॉर्थ पोल? नॉर्थ नॉर्थ क्या करता है, रिपेल करता है, राइट? तो यहां पे क्या लगाना पड़ेगा, नॉर्थ पोल, और नॉर्थ पोल की वजह से करंट किधर होगा, एंटी क्लॉकवाइज, एग्री और नॉट? तो इस यस, अभी सुनना है, सबका कंसेप्ट दूंगा मैं, बता रहा हूं ना आपको, मैं आपको प्रैक्टिकली सब कुछ दिखाऊंगा। अगर ये हमारे पास एक और मैग, अभी आप सीख लो क्योंकि वी हैव हार्डली वन टू मिनट लेफ्ट बिकॉज आई हैव द अनदर क्लास ऑल्सो। ये वी अगर इधर जाएगा, डिक्रीज करेगा, सो व्हाट कैन यू टेल यहाँ पे, तो इस केस में अगर ये जा रहा है तो अपोज करने के लिए यहाँ पे साउथ होना पड़ेगा, क्योंकि तभी तो अट्रैक्ट करेगा, जाने नहीं देगा, इसको अपोज करना है, तो उसके लिए क्या होना पड़ेगा, साउथ होना पड़ेगा। सो ए, इसका मतलब करंट का डायरेक्शन इस लेंजेज लॉ से हम अगली क्लास में कल करेंगे। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, क्या कल आप 10 o'clock तक क्लास ले सकते हो इवनिंग में, रात में? देख लेते हैं, पूछते हैं इनसे।